तो गाइस शुरू हो चुका है हमारा फाइनल्स का सेकंड डे। और सेकंड डे का सेकंड मैच एली ओल्डमैन और हमारा प्लेन लाइन बन चुका है 9 से सिवरनी तक। कौम का बल्ला। टीम जीएनडी नोवो किंग रेगल्टोस। सिंगे जा रहा पोचिंग की प्राइम वाले भी जा रहे हैं। टीम तो यहाँ गाड़ी ले रहे हैं यहाँ से। वाटर सिटी टीम एले। एमआर कहाँ जा रहा है? रिच पे ये लो। 3 प्लेयर ही हैं, 3 टीम तोगैन का। तोगैन बाजी एसएलटी रेडी। क्रीटो आसपास। जॉर्ज जा रहे हैं। टीम टीएनटी यहाँ पे मिलिट्री बेस में रेबल बैकिंग रेगुलेटर्स। अर्ली फाइट यहाँ पे देखने को मिल सकता है गाइस। टीम सिंगे और टीम रेड रशर के बीच। अपार्टमेंट ले चुका है टीम प्राइम। एसर पेन ब्रावो एनएमडी बूबू वर्किंग की तरफ बढ़ता हुआ फॉल लेकर। टीम एल्डर डे सिर्फ 2 प्लेयर हैं इनका। यहाँ पे फाइट हो सकता है, मे भी हो सकता है। एफएसएन नर्ड हो चुके हैं गाइस यहाँ पे। नो एफएसएन नर्ड को फिनिश भी कर दिया यहाँ पे। टीम एनएमडी एनएमडी गन 1 पॉइंट लेता हुआ अपनी टीम के लिए यहाँ पे।
तो गयान बाजे भी 9 हो चुके हैं यहाँ पे। तो गयान बाजे फिनिश। केडी CR7 अपनी टीम के लिए 1 पॉइंट निकालता हुआ यहाँ पे। ये क्या हो रहा है? सपोर्ट कर ले यहाँ पे एंटर को। ना। टीम तो उनकी 2 प्लेयर ही बचते हुए। यहाँ पे फाइट कहाँ पे होगी? रोटेशंस इन्वर्टर। MU3 का रोटेशन यहाँ पे। हंटर 9 हो सकते हैं यहाँ पे। हल्का सा डैमेज NMD हंटर को। NMD बुबू 9 हो चुके हैं FSN ओस द्वारा। इसी के साथ फिनिश। 1 पॉइंट निकालता हुआ 3v3 बचता हुआ यहाँ पे NMD और FSN के बीच।
सपोर्ट कर रहा है यहाँ पे गॉड की। एसआरटीएन मिडो ने सल्टी डैडी को यहाँ पे नॉक किया और इसी के साथ फिनिश पे फॉल बैक कर रहे हैं एनएमडी वाले। फॉल बैक कर रहे हैं एनएमडी वाले। एनएमडी गन ने यहाँ पे सर को नॉक किया। रिवाइव होंगे शायद। एसआरटीएन मिडो आरआर मार्फी यहाँ पे नॉक हो चुके हैं गाइस। फीमेल यहाँ पे फॉल बैक कर रहा है और इनके नीचे हैं जनन वाले। टीम जनन अपार्टमेंट।
ये वाले भी आसपास ही हैं। गाड़ी को डैमेज दे रहे हैं पे होता है गाड़ी को। फॉल बैक करें यहाँ पे इस्माइल अपनी टीम के पास। इनका गाड़ी बर्बाद हो चुका है, दोनों गाड़ी बर्बाद हो चुकी है। आर और एमआर के बीच फायर हो रहा है। गॉड किंग ने यहाँ पे सिंगेरियल को नॉक किया। टीआरएस बीस्ट, अच्छा फाइट चल रहा है गाइस यहाँ पे। गोकू नॉक पड़े हैं यहाँ पे। क्रीटो फिनिश करना। टीआरएस बीस्ट ने निकाला एक किल अपनी टीम के लिए, 1 पॉइंट। यहाँ पे 4v2 का सिचुएशन है। पुश कर रहे हैं यहाँ पे ईटीआर वाले एमआर वालों के ऊपर। गोकू फिनिश होंगे यहाँ पे। दो पॉइंट टीम ईटीआर को यहाँ पे। फॉल बैक करें अज़ाज़िल और एक्स। डिफेंड खेल रहे हैं यहाँ पे हमारे वाले। 4v2 की सिचुएशन यहाँ पे। भाई तो स्पॉट कर लिया और हल्का सा डैमेज। वाहिद नॉक पड़ा है यहाँ पे गाइस। रिवाइव देने की पूरी कोशिश। ईटीआर फैज भी ना हो चुके हैं यहाँ पे। दो नॉक निकाला, एक रिवाइव होंगे। ईटीआर वाहिद थोड़ा मुश्किल है यहाँ पे। अच्छा खेल रहे हैं यहाँ पे टीम एमआर। परविश है यहाँ पे रोटेशन पे। क्या वाहिद पेन ने सिंगेस मल्ला को यहाँ पे फिनिश किया। वाहिद पे रिवाइव होंगे। यस रेक्स को स्पॉट कर लिया है ईटीआर परविश ने, और ये इसी के साथ एमआर रेक्स नॉक। गॉड किंग ने यहाँ पे सिंगेल को नॉक कराएगा इस एसर फिनिश। यहाँ पे ईटीआर थर्ड पार्टी हो चुका है यहाँ पे। परवीज सेज अच्छा खेल रहे हैं यहाँ पे। मैट्रिक्स भी नॉक। पेन यहाँ पे फिनिश हो चुका है शायद। परवीज सेज ने करा फिनिश। यहाँ पे परवीज सेज को नुकसान हो सकता है टीम लीडर अज़ाज़िल अकेले बचे हुए हैं। देखते हैं अज़ाज़िल। इसी के साथ टीम एमआर यहाँ पे पूरा स्क्वाड फिनिश हो चुका है गाइस। और ईटीआर वालों को 4 पॉइंट। इन्होंने अपना वाहिद को खोया। पीछे से जीरो भी आ रहा है। 18-0 LDXF। ऑलवेन ने यहाँ पे एक्सर साइको को नॉक किया गाइस। देखते हैं इनका फाइट। टीम पॉइंट 2 यहाँ पे टीम एलजेडी को। गॉड किंग ने
और एक नॉक निकाला अपनी टीम के लिए। 2 पॉइंट। सिंगे पुंसो अकेले बच चुके हैं guys। देखते हैं नेट क्या कर पाता है। नॉक निकाल सकता है? नहीं। पुश हो चुका है यहाँ पे सिंगे पुंसो पर। और में नॉक हो चुका है guys इसी के साथ। ऑलमैन फिनिश। पापा रंजीत ने यहाँ पे इसी के साथ टीम सिंगे फिनिश। 3 पॉइंट यहाँ पे टीम एलजडी को। रेगो का 1 किल, कोर्किंग का 2। मुख्तार में गाड़ी से कुचला चुका है गाइस। जेना स्पार्टन भी यहाँ पे नॉक हो चुका है। SRTN में 2 रिवाइव देंगे यहाँ पे। फिनिश करा। 1 पॉइंट निकलता हुआ अपनी टीम के लिए। 2 3 4 पॉइंट। रिवाइव देंगे MD4 को। यहाँ पे फाइट चल रहा है। मैट्रिक्स का 1 किल। जीरो अकेले बच चुके हैं टीम एलजडी एक्सएफ का। इनके आसपास की तरफ जोन एडवांटेज है यहाँ पे। ETR वालों के पास मूव कर रहे हैं गाइस। टीम GND 0 किल के साथ। नीडर ड्राको यहाँ पे नॉक हो चुके हैं। एलजडी ड्राको। एक पॉइंट निकल रहा है यहाँ पे। सर नॉक। 2E4 का सिचुएशन। किल की बात करी जाए तो दद्दू को 1 किल। रोटेशन बॉक्सिंग पे यहाँ पे और एक नॉक निकाला। ओपी ड्रैगो। ओपी गॉड किंग सॉरी। 6 किल अपने खाते में ले चुके हैं गॉड किंग। यहाँ पे फाइट चल रहा है। 3 पॉइंट टीम इनेडर को। रूरल अल्ट्रा को सपोर्ट कर लिया। और कोई डैमेज नहीं। ETR जनन साइको यहाँ पे नॉक हो चुके हैं। इन्वेटर वाइल्ड केट को यहाँ पे नॉक किया गया। रिवाइव हो रहा है। टीम एलडी भी यहाँ पे आसपास। ड्रागो नॉक पड़ा हुआ है। ड्रागो जोन के बाहर। ड्रागो फिनिश होगा यहाँ पे। गोल्कियाँ अकेले लीड कर रहे हैं टीम एलडी को।
रोड अल्ट्रा अच्छा खेल रहे थे, रिवाइव होंगे यहाँ पे। इस रिच पे टीएनटी वाले एली नुबू नो हो चुके हैं इटायर फैज द्वारा। टीम इनवेडर ने नॉक निकाला, किल निकाला अपने टीम के लिए। जेएमडी गोकू हर तरफ फाइट चल रहा है। टीम इटियर 20 अकेले बचते हुए रिवाइव दे रहे हैं। लद्दाख इसके नुबू नो हो चुके हैं और ये मैट्रिक्स भी नॉक ऑम पड़ा वहाँ से टीएनटी मामबादार। डिमन ने इन्वर्टर सिरप को नॉक कराएगा इस टीएनटी वाले अच्छा खेल रहे हैं। टीम आरआर और टीएनटी के बीच फाइट। इटियर पर भी शेज नॉक हो चुके हैं गाइस यहाँ पे। ऑप्टिमस ने निकाला, परविशेष फिनिश हो चुके हैं। एली नोबू भी नॉक हो चुके हैं यहाँ पे। इन्वेडर रेकन ने रोड अल्ट्रा को नॉक किया। टीआरएस 20 भी नॉक हो चुके हैं। इटियार लद्दाख इसने निकाला किल अपने इसी के साथ। यहाँ पे इटियार फिनिश। जोन बनाए हमारे जेएमडी की तरफ। मूव करना होगा सबको जोन की तरफ। माम्बा ने इंडेडर सिरप को यहाँ पे क्या फिनिश करेंगे इंस्टेंट ना। बाल बाल बचे यहाँ पे इन्वेडर सिरप। सिनर्जी अच्छा होने के कारण यहाँ पे इन्वेडर की फुल स्क्वाड बच चुका है गाइस। रेकन भी 1 HP बच चुके हैं वहाँ से। इन्वेडर रेकन नॉक बाय टीएनटी पोसीडन। नेक्स्ट वाला साइको मूवमेंट जोन की तरफ। यहाँ पे माम्बा का स्प्रे देखते हैं क्या कर पाते हैं। गोड किंग फिनिश हो चुके हैं। ऑप्टिमस को नॉक कराया यहाँ पे इन्वेडर सिरप ने। इन्वेडर रिकन फिनिश नॉक हो गए। टीम टीएनटी फिनिश। इन्वेडर सिरप नॉक हो गए यहाँ पे। टीम एनएनडीएम 3 जोन पे फिनिश हो चुके हैं। एनएमडी गन भी प्ले जोन से फिनिश। इन्वेडर वालों ने यहाँ पे टीएनटी का करा सफाया। वेसन इस तरफ, इन्वेडर वाले इस तरफ। सब नर्ड को फिनिश करा यहाँ पे टीम इन्वेडर ने। इन्वेडर इनमी ने सब ज़ीरो सॉरी। अब बचते हैं टीम इन्वेडर, टीम एली। जेएमडी निंजा का स्कोर बलवान पे बच चुका है यहाँ पे। कवर। टीम जीएनडी एफएसएन का 1 प्लेयर बचा है, इन्वेडर का 2। जीएमडी डैन 9 हो चुके हैं।
फिनिश करा नोबो ने एफएसएनओस को। 3 टीम बचता हुआ है। टीम जेएनडी का फुल स्क्वाड बच चुके हैं। इन्वेडर वाले आगे बढ़ रहे जोन की तरफ। निंजा ने स्पॉट कर लिया है। इन्वेडर इनमी को नॉक किया यहाँ पे। वाइट फिट को भी स्पॉट कर लिया यहाँ पे। जेएमडी निंजा ने किल निकाला। 1v2a4 का सिचुएशन बचा है गाइस। जेएमडी डैन फिनिश। यहाँ पे 3 टीमें बच गए हैं। 1v2v3 के सिचुएशन। टीम मिले मूव कर रहा है जोन की तरफ। यहाँ पे नेट फेंक रहा है गाइस। क्या होगा? जेएमडी गोकू इन्वेडर वाइल्ड किड के नेट से नोक हो चुके हैं। गोकू फिनिश। अच्छा नेड यहाँ पे। वाइल्ड किड अच्छा नेट फेंक रहे हैं गाइस। यहाँ पे नुबू नोक हो चुके हैं। देखते हैं इन्वेडर वाइल्ड की क्या है। निंजा खतरे में है शायद। वाइल्ड किड को स्पॉट कर लिया यहाँ पे। प्रोन अच्छा नेट साबित हो सकता था यहाँ पे। नुबू रिवाइव नहीं होंगे। नुबू फिनिश हो चुका है। वाइल्ड किड 1 एचपी बचता हुआ। जोन की तरफ मूव कर रहा है। लद्दाख एच फिनिश बाय जीएमडी 1। 2v1 की सिचुएशन। क्या कर पाते हैं? यस टीम जीएनडी को चिकन। इन्वेडर वाले वाइल्ड किड अच्छा निकाला गया मैंने टीम के लिए। यहाँ पे किल की बात करी जाए तो निंजा का 3, वहाँ का 5, जीएमडी नान का 1 किल। इन्वेडर की बात करी जाए तो इनिमी का 3, सिरप का 5, वाइल्ड किड का 3, रेकन का 1। एली की बात करी जाए तो नुब्बू का 1, मैट्रिक्स का 2, अली जुल्फी का 2 और लद्दाख एच का 1। थैंक यू गाइस।